देखो झगड़ा हो जाता है, बोलचाल बंद न करो। झगड़ा माँ से भी हो जाता है, बाप से भी, बीवी से। बोलचाल बंद न करो, नहीं बस साड़ा बाईकॉट। हम तो पंजाबी लोग हैं, देहाती को थोड़ी ऊंच नीच हो जाए तो हमारी लैंग्वेज, असा लीका छिक दिता है, समझो, हमने लकीर लगा दी है, ना इन्हां दे मरण ते जावना है, ना इन्हां दी शादी ते जावना। तो झगड़ा एक फितरी चीज़ है, लेकिन बोलचाल बंद नहीं करनी है।